अस्सलामुअलैकुम, मैं मोहम्मद साक़ब। आज की वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो आज की वीडियो में लव बर्ड्स का पेयर। तो आपको बताऊंगा कि अगर आप रिंग नेक या लव बर्ड या किसी भी किस्म का बर्ड्स जो है कि नई पेयर बना रहा है उसका पेयर बनाना है तो ये वीडियो आपके लिए ज़रूरी है देखना। तो सबसे पहले आपके पास दो हो पार्टीशन, यानी कि पार्टीशन वाले केज या एक केज हो, उसके अंदर एक पार्टीशन, एक तरफ आप मेल को रख और दूसरी तरफ आप रख दें फीमेल को। तो तकरीबन जब 10 से 15 दिन हो जाएं और वो साथ साथ यानी कि एक दूसरे के साथ बोलना शुरू कर दें या आपस में एक साथ जुड़कर बैठ जाएं, तो आप फीमेल को उठाएं और मेल के केज में छोड़ दें। अगर आप मेल को फीमेल के केज में छोड़ेंगे तो वो एक दूसरे से लड़ाई करेंगे, तो आपने फ़ीमेल को मेल के केज में छोड़ देना, तो इंशाल्लाह आपका पेयर जाएगा बन। तो ये थी हमारी आज की छोटी सी वीडियो। मिलते हैं आपको किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह।